गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज फिर से एक नए वीडियो में स्वागत है। तो आज मेरा बाइक पूरा गंदी हो गई है और उसके साथ साथ पूरा ख़राब हो गई है। तो आज सर्विसिंग के लिए जा रहे हैं सर्विस सेंटर। तो आप लोग को भी दिखाते हैं सर्विसिंग का पूरा प्रोसेस कैसा है, क्या है स्प्लेंडर में। तो हम लोग का यूट्यूब ब्लॉग चैनल में बने रहें। दोस्तों, मेरा बाइक 3000 किलोमीटर सर्विसिंग करने का है, पर मेरा बाइक 7000 तक पहुंच गया है। इसीलिए बहुत कंडीशन इसके ख़राब हो गया है। तो इसीलिए आज संडे है, उसके साथ साथ में आज कॉलेज भी छुट्टी है, तो चला जाए सर्विसिंग करने के लिए सोचे हैं। फिर चल पड़े हैं सर्विस सेंटर की ओर। चलते हैं सर्विस सेंटर। देख सकते हैं, ये देखिए मेरा बाइक खुल चुका है। चैन स्पॉकेट चेंज होगा और ये सेल्फ वाला चेंज होगा, और अभी क्या क्या चेंज होगा पता नहीं। खुल रहा है धीरे धीरे, खुलते खुलते पता चल जाएगा क्या क्या चेंज होने वाला है बाइक में। तो देख सकते हैं गाइज, ये देखिए गाइज मेरा बाइक बन रहा है। अभी काम प्रोसेस में है, पूरा नहीं हुआ है। कितना लेट होगी पता नहीं गाइज। दुकान में बहुत ज़्यादा भीड़ रहता है ना, लेट पे लेट हो ये रहा है। ब्रेक शो भी चेंज हो गया। अब तो ब्रेक हेवी वाला लगेगा, पिछला वाला ब्रेक, अगला वाला भी चेंज हो गया है। अब तो डिश लगेगा कहीं भी। ब्रेक शू के साथ साथ और ये अंदर के पार्ट बहुत ही ख़राब हो गए, ढेर चीज़। इसका जो बीच में ये वाला रहता है ये भी चेंज हो गया, और फिल्टर चेंज हो गया इसका। फिर ये आप देख सकते हैं, ये सेल्फ वाला ये न्यू लग गया है, और इसका चाबी वाला की ये भी न्यू लग गया। और आगे वाला ब्रेक शू, पीछे वाला ब्रेक शू। इस बार 7000 किलोमीटर चल गया, उसके बाद सर्विसिंग हो रहा है गाइज। ऐसे 3000 3500 में करवाते थे, पर इस बार लेट हो गया और ज़्यादा चल गया, इसीलिए बहुत ज़्यादा ख़राबी हो गया गाड़ी। तो आप भी कभी भी सर्विसिंग करवाते हैं तो 3000 से 3500 तक में ही सर्विसिंग करा लीजिएगा, नहीं तो मेरा जैसा हालत गंभीर हो जाएगा। बहुत चीज़ चेंज करवाना पड़ रहा है। ये देखिए गाइज पूरा बन के रेडी हो गया है, बस वाश नहीं हुआ है। तो वाश यहाँ नहीं होता है, रूम जाके वाश करेंगे इसको हैवी टाइप से। ये सेल्फ बना कि नहीं इसको चेक करते हैं। सेल्फ तो काम कर रहा है अच्छा से ही। साइड बत्ती चेक करते हैं गाइज। कर रहा है गाइज, पूरा फिनिशिंग हो गया। अब थोड़ा रोला। अब चलते हैं रूम की ओर। अब थोड़ा चलाने में स्मूथ फील हो रहा है और मज़ा भी लग रहा है चलाने में गाइज। बाइक बनाने के बाद मज़ा तो लगता है चलाने के लिए। कंडीशन सही रहने के बाद ब्रेक भी अच्छा रखता है लगता है, और स्पीड चलाने पर भी कंट्रोल होता है। तो गाइज अभी बाइक चलाते हैं तो बाइक को हमेशा कंडीशन में रखें और स्मूथ में चलाएं, हमेशा नियम के साथ चलाएं, और आगे पीछे हमेशा ध्यान दे के चलाएं गाइज।
क्योंकि रोड में एक्सीडेंट बहुत ज़्यादा होती है, एक थोड़ा सा गलती होने के कारण। तो रोड एक्सीडेंट में जान जाने के लिए उससे दूर रहें और नियम का पालन करें। तो सो गाइस, हम लोग वीडियो को ही एंड करते हैं और फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।